हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू अवर एसी टेक चैनल। आज की वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि आप लोग कैसे इंस्टाग्राम स्टोरीज़ के अंदर साउंड को टर्न ऑन टर्न ऑफ कर सकते हो। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले हम किसी भी यहाँ पे मैं अपना दूसरा अकाउंट को करता हूँ। यहाँ पे सिंपल अगर हम इसके अंदर आते हैं स्टोरीज़ के अंदर, तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो इस बंदे की स्टोरी मेरे पास मौजूद है। अगर मुझे साउंड को टर्न ऑन टर्न ऑफ करना होगा तो सिंपल मुझे अपना वॉल्यूम अप टर्न ऑन के लिए यूज़ करना पड़ेगा, वॉल्यूम डाउन टर्न ऑफ के लिए यूज़ करना पड़ेगा। अगर आपका ये दोनों वर्क नहीं कर रहा है तो आप लोगों को कंट्रोल ओपन करना है और यहाँ पे आपके पास साउंड का ऑप्शन आ रहा है। सिंपल आप इसको ऊपर नीचे कर सकते हैं और टर्न ऑन टर्न ऑफ कर सकते हैं। ये वीडियो आप लोगों को बहुत पसंद आई होगी। प्लीज़ डू सब्सक्राइब माई यूट्यूब चैनल फॉर मोर वीडियोज़। थैंक यू।